फिर फ्रेंड देखो दोस्तों, मैं चाय बना रहा हूँ मतलब क्या होगा, इसका इंग्लिश में क्या होगा, आई एम मेकिंग टी। तो दोस्तों आई एम मेकिंग टी के अंदर अब हम डालेंगे इसमें हल्की सी पत्ती। और दोस्तों अभी सर्दी के दिन है, तो जैसे हम लोग खांसी होती है, सर्दी होती है, तो इस तरह से बहुत सारे कुछ ना कुछ होते रहते हैं। तो अपन लोगों को क्या है दोस्तों, ऐसे लौंग वाली चाय पीनी चाहिए। लौंग है ना, ऐसे लौंग में दिखा रहा हूँ आपको, ये इसमें ऐसे लौंग 2 लौंग डाल लेना चाहिए और कुछ इलायची, अदरक है ना, इलायची पाउडर, अदरक, ये चीज़ें इसमें डालना चाहिए ताकि अदरक सुपर चाय बनती है और ये अपने शरीर में बहुत फायदेमंद होती है। अगर आपको अच्छी चाय बनानी है तो लौंग वाली चाय पिए, क्योंकि बेस्ट चाय रहती है और अपने शरीर के लिए लाभदायक रहती है। देखो, जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, अगर जो छोटी मोटी चीज़ें होती है वो सारी से ठीक हो जाती है इसमें। और दोस्तों शक्कर बिल्कुल कम ऐड करें, फीकी चाय अपन पिए, बहुत ही फीकी चाय, क्योंकि फीकी चाय से शरीर स्वस्थ। अब आते अपन इंग्लिश पे। बनाते बनाते अपन इंग्लिश सीखें तो बहुत ही आनंद रहेगा। आई मेक टी, मैं चाय बनाता हूँ। आई मेक टी, आई के साथ में मेक लगेगा, उसमें क्रिया में एस या ई एस नहीं लगेगा, तो आई मेक टी। वह चाय बनाता है, ही मेक्स टी, क्योंकि प्रेजेंट टेंस है इसलिए उसमें क्रिया में ई एस लगता है, मैक और एस लग जाएगा, मैक्स। अब तो दोस्तों ये तो आपने सीख लिया प्रेजेंट कंटिन्यूअस। अब प्रेजेंट परफेक्ट की बारी आती है। प्रेजेंट परफेक्ट की बारी में चाय बना चुका हूँ, तो आई हैव मेक का पास्ट टेंस मेड, आई हैव मेड टी। देखो चाय बन चुकी है तो आई हैव मेड टी, आई हैव मेड टी, मैं चाय बना चुका हूँ। आई हैव मेड टी, मैं चाय बना चुका हूँ। चाय बहुत ही टेस्टी चाय बन रही है, आई हैव मेड टी। अब ये तो बात दोस्तों चाय की हो गई, ठीक है। अब बारी आती है दोस्तों इसमें हरी रस घोलने की। हरी रस घोल दीजिए इसको अंदर। जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम। दोस्तों चाय बनाते समय कहते ना, वो एक नवा जब याद है आपको, चलते चलते जपो हरि नाम रे, वो चाय बनाते बनाते जपो हरि नाम रे, जय जय राम श्री राम, जय जय राम श्री राम, श्री राम। राम रस को डाल दो इसके अंदर, हरि राम का रस डाल दो, क्योंकि जब हम चाय पियेंगे तो आनंदित हो जाएंगे। वो हरि के ध्यान में अपन आनंदित हो जाएंगे, मग्न हो जाएंगे, वही हरि रस है दोस्तों। तो हरी रस की बूटियाँ पी लो, वो अमृत की बूटियाँ पी लो। थैंक यू दोस्तों।